I suppose. So round of applause fair for these four ladies. She is a guest of the evening and she will be helping us in crowning the beautiful ladies. And you all know Ashley got the pastry every time. All the beauty pageants. Varako, but all the best for the future. Thank you so much for inviting me here. Thank you. Chokji. Good evening, everybody. And I don't know, she is such a beautiful person, Daljeet herself. उन्होंने जितनी मेरी तारीफ की है, मैं कहती हूँ उससे कई कई गुना ज़्यादा. She gets the credit. And honestly, it's really a great honor to be here. And congratulations to Iowa. Congratulations. जिनकी तारीफ दलजीत ने की, मैं उस लायक नहीं हूँ, लेकिन सिंह भाई जान. हमारे लिए जयश्री मनचंदा जी हैं. I think इनको सब जानते हैं, because बक्को विंग्स के नाम से सबको खूबसूरत बनाती हैं, especially Bollywood. She's got all the stars in her team. She's got Bollywood. इनके क्लिनिक में जरूर गए हैं, पैच लगवाने, कई लोगों ने पैच इन्हीं के क्लिनिक में लगाए हैं. तो जयश्री जी कुछ बताएंगे आप? I must congratulate Daljeet ji, who's very hard working, and she's number 8, and I'm number 8. So we have to work hard to live. And she is amazing as a person, as a worker, as how she's managing, I really don't know. And I definitely congratulate her and I wish her all the best. We all are with her. Whenever she needs us, we are going to be with her. Thank you. तो मेरी सबसे अच्छी दोस्त है जिससे मैं झगड़ा कर सकता हूँ. Ramachand, he is our director of Northwest. Now from this year he is going to take all over India. पूरी इंडिया में हमारे यही करने वाले auditions and event also. It's a surprise where we are going to do, but not in Bombay. It's a privilege to be part of Iowa, and we Iowa are trying to change the way the beauty pageant works. Normally, beauty pageants is only about beauty and figure and just about these things normally. But when we talk about Iowa, it's all about not just beauty, but there are lots more inside it. So I'm really proud of it already. And congratulations to all the contestants going for international. Congratulations, everyone. Thank you. Thank you. Now a very exciting upcoming team is with us, who have proved कि काम नहीं मिला तो हम लाइनों में धक्के नहीं लगाएंगे, ऑडिशंस नहीं देंगे, पर हम अपने बल पर अपने दिमाग को इस्तेमाल करकर हम लोगों के सामने आएंगे, because हमारी इंडस्ट्री में जो दिखता है वही दिखता है, जो ज़्यादा दिखता है उसे ही काम मिलता है, चाहे भले कितना भी टैलेंट हो, वो जब तक लोगों तक नहीं पहुँचेगा आपको काम नहीं मिलेगा. तो ऐसी एक टीम है, यंग बॉयज एंड यंग गर्ल्स, द बॉम्बे ट्रियो. हम अपना खुद का कंटेंट क्रिएट करते हैं उसमें और लोगों तक पाते हैं. बेसिकली इट्स अ प्लेटफॉर्म फॉर अस. ऑडिशंस के लिए हर कोई जाता है, लाइन में सब खड़े रहते हैं. बहुत अच्छा लगा. दलजीत और मैं काफ़ी पुराने दोस्त हैं, लेकिन ये होता था कि हमने काम के बारे में कभी डिस्कस नहीं किया. वी यूज टू जस्ट मीट अप एंड पार्टी. सचिन वाज आल्सो पार्ट ऑफ दैट ग्रुप.
हम लोग सिर्फ पार्टी करते थे, फिर एक दिन अचानक से मुलाकात हुई, बोले यार काम क्या करते हो? मैंने कहा 7-8 साल बाद पूछे काम क्या करते हो? So then I told her about me, that I've acted in serials, then I have released few music videos, and I do acting and all that. He said, you know, Aiba hai. Please, will you host that? Manika, okay, theek hai, karte. And that was one hell of an experience. Abhi pichhe kuch samay mein inse jeetne ka jo mauka mila. Aur sabse pehli baar Diljit jo naam hai, dil ko jeetne wali hai. Aur sabka dil jeet leti hai. Aur isi tarah se Aiba ki jo participants hai, wo bhi internationally jaake sabka dil jeetenge. Main yahi umeed kar sakta hoon. और अब हम अपनी कार्यवाही शुरू करते हैं। हम सबसे पहले परफॉर्मेंस में आशा कौन है? ओके, सो प्लीज आशा जॉइन अस। सो शी इज गोइंग टू परफॉर्म, राइट? शी इज गोइंग टू परफॉर्म। ओह वाओ, दैट्स लवली। अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर हर प्लीज। आशा कौन? शी इज फ्रॉम इंफाल मणिपुर एंड आईवा बहुत ज़्यादा मशहूर है इंफाल मणिपुर में, बिकॉज यहाँ से जाने के बाद जो इन्होंने वहाँ पब्लिसिटी की। आई बी रिप्रेजेंटिंग मिसेस एशिया पैसिफिक यूनिवर्सल। हैव अ ग्रेट इवनिंग, थैंक यू। आप दिलजीत के बारे में कुछ बोलना चाहेंगे प्लीज? उन्होंने आपके बारे में इतनी खूबसूरत बातें कही। दिलजीत मैम इज शी डजंट रिक्वायर वर्ड्स एक्चुअली फ्रेंकली आई वांट यू नो मैं कोई बटरी या ये नहीं करूंगी। इट वाज रियली मोटिवेशन व्हेन सम पर्सन शो फेथ इन यू दैट यू कैन डू इट। यू नो ये सबके बस की बात नहीं होती, मतलब जब उसने बोला कि तू कर सकती है दैट लाइक दैट डिटर्मिनेशन
एक्सप्रेशन और जो कॉन्फिडेंस उसने मुझ पे देखा, आई वॉज लाइक इफ शी कैन सी दैट इन मी वाई कैन आई माई सेल्फ सी दैट इन मी. सो दैट वॉज द डे एंड दिस इज द डे आई हैव जस्ट ट्राइड एंड आई हैव वर्क्ड हार्ड ऑन इट. She knows me very well. Yeah. So I would say that when a mother comes out of a nutshell, yeah, you need someone to polish them. That polishing is done by Daljeet ma'am. So I'm sorry if I fell less with the words, but I really showing her the insights of her, and she will definitely walk and step up on your directions. All the very best. अच्छा तो बात सही है, मतलब कि यहाँ पर ये नाचती है और घर पे इनको उंगलियों में नचाती है. कांग्रेचुलेशंस टू यू एंड ऑल द बेस्ट बोथ ऑफ यू, लवली कपल. आई मीन कांग्रेचुलेशंस वंस अगेन. ओके सो नेक्स्ट परफॉर्मेंस. अच्छा आई प्रॉमिस टू सिंग. अच्छा प्रॉमिस क्यों किया? We have got one guest with us, Rupesh Rai Sikanji. He's a director of paramilitary upbuilding. Aksar events hote hai, I forget many people, but later on I regret because itna pressure hota hai kaam ka us wakat. Kuch log dimaag se slip ho jate hai. But this time it was a gathering, so jin jin ko maine miss kiya, I said please come and they all came. I'm so thankful. Fareed ji, actor, hamare Aiva, jab humne start kiya, he was the first person to support me. Ashok ji, he's an actor, he always supports us. जहाँ भी हम जाते हैं. अजय जी, अशोक जी, प्लीज आपने ये करना है, कभी मना नहीं किया. एंड संजय चौहान, ही इज ऑल्सो वन ऑफ द पर्सन ऑलवेज बिहाइंड. प्लीज कम संजय. ये सब हमारे को एक्टर हैं. हम कहीं ना कहीं किसी के हस्बैंड तो किसी की बेटी. इट हैपेंड लास्ट टाइम हम एक मीटिंग में थे, तो मैं, मेरे एक को एक्टर थे, ये मेरी वाइफ बनी थी. दूसरे ने कहा मेरी भी वाइफ बनी थी. मैं क्या पता नहीं कितनों की वाइफ बनती हूँ. सो आई गिव द माइक टू रमेश जी. हाय एवरीवन. जितना एटमॉस्फेयर मैं देख रहा हूँ यहाँ का, उससे मुझे एक बात याद आई. कॉन्फिडेंस लेवल बहुत बड़ी चीज़ है. मैं थोड़ा सा अपने पास के बारे में बता दूँ. मैं दिल्ली से बिलोंग करता हूँ. मेरा फादर ही वॉज एसीपी दिल्ली पुलिस. मैं एक पुलिस बैकग्राउंड फैमिली से था और आई डन माई सीपीएल कमर्शियल पायलट कोर्स फ्रॉम दिल्ली फ्लाइट क्लब. मैं पायलट बन रहा था. अनफॉर्चुनेटली आप कह सकते हो कि मैंने एक बाइक और चेन बेच के ये कॉन्फिडेंट रख के कि भाई मैं शायद एक डायरेक्टर बन सकता हूँ. मैंने एक ऐड बनाया, बहुत फेमस फिलर था, सिगरेट इन माई हैंड आई फील लाइक इन माई आई लाइक इट डेडमैन, वेरी ओल्ड फिलर. और मुझे याद नहीं आ रहा है कि कौन सा ऐसा न्यूज़पेपर नहीं जिसमें मेरा आर्टिकल नहीं आया हो. और मुझे फर्स्ट यूनिट डायरेक्टर में जिसको बेस्ट यंगेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला WHS. तो मुझे ऐसा लगा कि टैलेंट की कमी अभी भी कहीं ना कहीं है मेरे अंदर. फिर मैंने एक और टेलीफिल्म बनाई शबाना आजमी जी के साथ. उनको छूने से एड्स नहीं, प्यार फैलता है. बच्ची गोदी होती है, सब लोग हैंकी रख लेते. जब ये कॉन्फिडेंस बिल्ट होता रहा, लेकिन वहाँ सब चीज़ों में एक इंसान की कमी महसूस होती रही और वो था गुरु जो मुझे गाइड करता. आज मैं इस इंडस्ट्री में, मुझे ऐसा बोलना नहीं चाहिए, 85 लोगों का गॉडफादर हूँ डायरेक्शन में, एक्टिंग में, बट मेरा कोई गॉडफादर नहीं था. आज दलजीत मैम को ऐसे देख के मुझे समझ में आ रहा है कि गॉडफादर की जरूरी है. और ऐसी गॉडफादर जो बहुत कॉन्फिडेंट खुद में हो उनके, और वो अपने जितने भी शिष्य जितनी भी सवार करा तू जावे जे मैनू छड़ के मौत का इंतजार करा कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है कि तुझ पर सांस आकर रुके. मैं तुझको इतना चाहता हूँ कि तू कभी सोच ना सके कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है कि तुझ पर सांस आकर रुके. मैं तुझको इतना चाहता हूँ कि तू कभी सोच ना सके. थैंक यू सो मच. दलजीत, व्हाट आर वी डूइंग नेक्स्ट? ओके, सो आई वुड लाइक टू इनवाइट, सबसे पहले दलजीत आप आ जाइए यहाँ पर. वी स्टार्ट द सेरेमनी. Yeah, I think about it.
So firstly, I would like to invite Asha here, please. Asha, please come here. Join us. This is just a token of thanks. Ladies and gentlemen, our guest of honor, Shobji. जाने के पहले मैंने एक पार्टी अरेंज कर दी, इससे बड़ी एक्साइटमेंट और क्या हो सकती है। आने के बाद कितना और धमाल होगा? यस, अगर ये जीत के आएगी इसे हम पूरी मीडिया के साथ बाजे के साथ इसको एयरपोर्ट से रिसीव करने जाएंगे, बिकॉज आई विश कि कोई मेरे लिए करे, किसी ने मेरे लिए नहीं किया, तो मैं अपने कंटेस्टेंट्स के लिए आई एम डेफिनेटली गोइंग टू डू फॉर देम।
आज गुड़ी पड़वा है और मेरी तरफ से सब दोस्तों को, सब भाई बहनों को, एवरीबॉडी अ वेरी वेरी गुड़ी हैप्पी गुड़ी पड़वा। आप सबको शुभकामनाएं और आने वाला साल आपका खुशियां लेकर आए और ज़िंदगी में बहुत धमाल लेकर आए। I'm really excited, बहुत ज़्यादा excited हूँ मैं। अब लग रहा है कि नो द काउंट डाउन हैज़ एक्चुअली बिगिन। कल रात तो इस टाइम पर मैं फ्लाइट में होंगी ऑफकोर्स, बट या आई रियली वॉन्ट यू पीपल टू विश मी लक सो दैट आई कैन ब्रिंग होम द लॉरल्स। एंड येस दलजीत मैम, आई विल गिव माई बेस्ट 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 ओवर देयर सो दैट आई कैन ब्रिंग द क्राउन होम। दैट्स इट, आई कॉन्ट एक्सप्रेस इन माई वर्ड्स, बट आई एम रियली एक्साइटेड, आई एम रियली हैप्पी दैट आई एम गोइंग there and I'm representing my country, my India. Preparations, result will show that how much I have done. I've only slept for 5 hours in a day. बहुत बहुत मेहनत करनी पड़ती है with the corporate job and everything. So it's really difficult for me to you know cope up with these things also. But yes, जो अगर result जैसा हम सोच रहे हैं वैसा आ गया तो ये मेरी मेहनत बहुत रंग लाएगी। I just wish and I keep my finger crossed. Yes, happy Gudi Padwa to all the friends over there. Sab relatives, sare friends ko happy Gudi Padwa. Aane wale saal mein aapki bahut khushiyan mile aapko. Bas yahi dil se shubhkamnaen. Aiva India 2017 Mr. Miss and Mrs. Aiva hua tha, jo ki aap sab aaye the 7 December ko. Usme se jo hamare winners hain, wo is saal 2018 mein international pageants mein represent karne ja rahe hain. Waise to aapne dekha hoga har pageant mein jo winners jaate hain international pageant pe, unke liye इतना एक वार्म एक गेट टुगेदर नहीं होता, बिकॉज मैंने ये सोचकर इसलिए किया, मेरे टाइम पे किसी ने नहीं किया था ये, उनको एनकरेज करने के लिए आप मीडिया आए, उनसे बात किए, इस तरह का लोग आके उन्हें ब्लेसिंग्स दिए सो दैट दे कैन विन एंड कम बैक। इट इज़ जस्ट टू इनकरेज देम। नॉट ओनली डैट, आई हैव ग्रूम्ड देम फ्रॉम लास्ट 3 days, 3 दिन तक हमने इनकी ग्रूमिंग की है, हाउ टू पोज, हाउ टू वॉक, हाउ टू टॉक, बिकॉज इंटरनेशनल वीमेंस आर स्टिल मच एडवांस देन अस आई इंडियंस, बिकॉज हमारे अंदर अभी भी वो एक डर, एक शाइनेस है कि हाउ विल आई वेयर अ क्लीवेज ड्रेस, हाउ विल आई, बिकॉज आई एम मैरिड नाउ तो मैं ऐसे कपड़े नहीं पहन सकती। ये कॉन्फिडेंस अगर नहीं आएगा तो वो फेस पे दिखेगा नहीं कॉन्फिडेंस। तो ये चीज़ों की हमने इन्हें ट्रेनिंग दी है और इनका फोटोशूट किया है, एंड आई एम वेरी हैप्पी एंड थैंकफुल टू ऑल द मीडिया टुडे सपोर्टिंग मी इन सच अ ग्रेट वे। आई एम सो हैप्पी, आई एम सो सो लकी आई फील। सो मैम, बात करते हैं, अपने एम्बेसडर भी बनाया आज के आईवा के लिए, उसके बारे में आईवा के जो हमारा आईवा का मेन तो एनजीओ है, जो कि हमारे आईवा के जो कॉजेज हैं उन एक्टिविटीज़ को वो आगे अपने अपने शहरों में प्रमोट करे, जो कि हमारा सब्जेक्ट है डोमेस्टिक वायलेंस का। डोमेस्टिक वायलेंस को स्टॉप करने के लिए हम अम्बेसडर्स बनाते हैं अपने शहरों में जाकर, बिकॉज जब एक क्वींस क्राउन पहनकर किसी से बात करते तो लोग उनको बहुत सीरियसली सुनते हैं। तो जिन्होंने आउट ऑफ 27 कंटेस्टेंट्स जिन्होंने अपने शहरों में आईवा के लिए बहुत काम किया या सोसाइटी के लिए बहुत काम किया, उनको हमने अम्बेसडर्स डिक्लेयर किया सो डैट वी प्रमोट देम मोर इन देयर ओन सिटीज। थैंक यू वेरी मच। सी, एम्बेसडर बनाना इज लाइक इट सेल्फ इज लाइक यू नो एज गुड एज विनिंग अ क्राउन। आप एम्बेसडर कब बनते हो? जब आप में कोई वो बात देखता है कि यू आर रिस्पॉन्सिबल टू टेक दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी अहेड इन योर लाइफ। सो आई एम रियली हैप्पी कि आज मुझे ये टाइटल ये भी मिला दैट आई एम एम्बेसडर ऑफ आईवा एंड आई विल वर्क फॉर गुजरात एंड ऑल, दो आई एम वर्किंग ऑल्सो, बट स्टिल आई विल गो ऑन मोर विथ माई टाइटल। एक बहुत ही प्राउड मोमेंट है मेरे लिए। येस, टुमारो फॉर मिसेस एशिया पैसिफिक ऑल नेशंस 2018। पहली बार ट्रैवल कर रही हूँ बट नाउ आई एम फुल ऑफ कॉन्फिडेंस आफ्टर गेटिंग ऑल ग्रूम्ड बाय दलजीत मैम। एंड 5 days का पैजेंट है मेरा, आई एम बिट नर्वस ऑल्सो, थोड़ा एंगजाइटी तो होता है, बट नो आई एम रियली हैप्पी दैट आई एम ट्रैवलिंग देयर। आई विल मीट, आई एम नाउ अ ग्लोबल पर्सन, आई जस्ट फील लाइक दैट बिकॉज आई विल मीट ऑल द पीपल अक्रॉस द ग्लोब ओवर देयर। सो ये सिर्फ कॉम्पिटिशन नहीं होगा, एक चेंज ओवर होगा मेरी लाइफ में, बड़ा बहुत बड़ा चेंज ओवर होने वाला है एंड आई जस्ट विश आई गेट माई क्राउन एट होम एंड जस्ट विश मी लक फॉर दैट। अच्छा, बात करें आप इसमें विनर भी रहे हैं, उसके बाद सफर
कैसा रहा? आईवा के बाद सफर बहुत चेंज हुआ है. व्हेन यू गेट लाइमलाइट विद सच अ ब्यूटीफुल टाइटल, ऑफ कोर्स बहुत सारे इनवाइट्स मिलते हैं एज अ चीफ गेस्ट एंड ऑल. आई एम यू नो गोइंग टू एनजीओज एंड ऑल एज अ मोटिवेशनल स्पीकर, बिकॉज एज आई एम रिप्रेजेंटिंग आईवा तो वुमेन एम्पावरमेंट, डोमेस्टिक वायलेंस, चाइल्ड लेबर, बहुत सारी चीज़ों पर मुझे इन्वाइट्स मिलते हैं. मैं वहाँ पर जाती हूँ, बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करती हूँ, ओल्ड एज होम में जी कहाँ जहाँ कहीं पर भी जाना होता है. सो आईवा हैज लाइक यू नो गिवन अ ब्यूटिफुल एंड सच अ डिफरेंट लाइफ. आई ग्लैम ऐड कर दिया मेरी लाइफ में, रियल में ग्लैम ऐड कर दिया है. सो इट्स जस्ट अ ब्यूटिफुल जर्नी आफ्टर दैट. जितनी लाइफ में काफ़ी चेंजेस हुए, आप हंसी रहे, खुशी रहे, ये सारा शेयर किसको देते हैं? हंसी खुशी ये सारी जो चेंजेस जो इसके बाद मिले हैं ना, फर्स्ट गोज टू द रेडी इन लेड, रेडी इन रेड, या सॉरी कट माई वर्ड्स. दलजीत जी ने एक्चुअली आई विल टेल यू वाई. सी वंस यू गेट द टाइटल यू नो इट्स नॉट लाइक दैट ईजी टू मेंटेन दिस टाइटल ऑल्सो, बहुत डिफिकल्ट है. बट स्टिल आई ट्राइड अ लॉट. बहुत सारे हर्डल्स आए हैं इस 3 मंथ में. एक्सीडेंट हुआ, बाहर जाना था, सारी तैयारियाँ करनी थी, बट दैट मेक्स अ डिफरेंस. सो आई एम रियली गुड विद दैट. पलक के लिए तो शुभकामनाएं, मैंने जब इसको स्टेज पे देखा था तभी हो गई थी, बट तब तक ये उतनी कॉन्फिडेंट नहीं थी, मुझे दिखी नहीं थी वो इतनी भीड़ में. लेकिन जब पैजेंट हो गया, तब जब मैंने इसे इंटरेक्ट किया, अरे शी हैज सो मच कैलिबर, देन वी ग्रूम और एक एक करके इसके जो वो फियर्स थे वो हटाए एंड देयर शी इज इन फ्रंट ऑफ मी. मैम आपने एक चीज लॉस किया, कितना आपको हार्डवर्क करना पड़ा ये कुछ दिनों में? या आई हैव लॉस्ट 8.5 एक्चुअली. ये मैंने लूज कैसे किया, दैट इज फर्स्ट थिंग इज फर्म डिटर्मिनेशन. फर्म डिटर्मिनेशन के बगैर आप कुछ नहीं कर सकते. सो देयर वॉज अ डाइट, आई प्रैक्टिस योगा एवरी डे, आई रन एवरी डे. सो आई ओनली डू 3 थिंग्स. आई चेक ऑन माई डाइट कि मैं हेल्दी खाना खाती हूँ पूरे दिन में, ऑफिस में भी होती हूँ तो आई डोंट मिस माई शेड्यूल, एंड देन आई रन एवरी डे. अगर सुबह 5 से 7 में मैं नहीं कर पाती तो मैं रात को 11 से 1 करती हूँ, बट आई डू इट बिफोर आई गो टू बेड. एंड येस आई डू सूर्य नमस्कार एवरी डे. दिस वॉज द ओनली योगा आई लव टू डू इट. सो दिस इज ब्यूटिफुल थिंग. दिस 3 थिंग आई फॉलो एवरी डे, दैट्स इट. मेरा नाम अमरजीत सिंह है और ये मेरा फ्रेंड है क्रिश पिलाय और ये है भूषिफ एंड शी इज समीक्षा. हम पहले कॉलेज फ्रेंड्स थे तो हम लोग को पहले एक्टिंग का बहुत शौक था, तो हम लोग ने ऑब्वियसली क्लासेस किए, हम लोग ने डांस वांस किया, सब एक्चुअली सब ने पढ़ाई वढ़ाई की. एंड देन फिर मैं इसको मिला एक्टिंग इंस्टीट्यूट में, जहाँ पे मैंने एक्टिंग करना सीखा, सब कुछ करना सीखा. तो फिर हम लोग ने डिसाइड किया कि हम इतना स्ट्रगल कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, हर रोज कर रहे हैं, इतना एक ऑडिशन देने ले जाते हैं तो 1000 वहाँ पे खड़े होते हैं. इससे अच्छा हम लोग खुद अपना खुद का चैनल बनाए ताकि डिम लाइट में सबके सामने, पूरी वर्ल्ड के सामने हम खुद आए. तो फिर आइडिया इसका था. तो फिर आजकल डिजिटल फिल्म और डिजिटल क्रिश पिलाय एंड आई एम अ पार्ट ऑफ द बॉम्बे ट्रियो ग्रुप. और जैसे एजे बोल रहा था कि हम डिजिटल प्लेटफॉर्म को यूटिलाइज करना चाहते थे, बिकॉज आजकल डिजिटल फिल्म, डिजिटल टीवी सीरियल्स, डिजिटल शोज बहुत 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 आगे बढ़ने लगे. इंडिया इवन US और अब्रॉड जैसे जो शोज़ होते हैं उनको कम्पीट करने के लायक बन चुका है. तो हमने सोचा वाई नॉट यूज़ यूट्यूब एज अ प्लेटफॉर्म टू स्टार्ट समथिंग दैट इज वेरी न्यू, वेरी फ्रेश एंड इनोवेटिव. यूट्यूब पे भी कॉम्पिटिशन है, बट अगर हम जैसे हमारे टैलेंट और स्किल्स को यूज़ करें तो हम जानते हैं कि भले ही हम अब एक फेल न्यू चैनल है, हम वर्क हार्ड वर्क करके बढ़ाएंगे हमारे चैनल को. एंड वो एक छोटी सी आइडिया को जो हमने नाम दिया था द बॉम्बे ट्रियो, आज 2 महीने के बाद वो काफ़ी आगे पहुंच चुका है एंड हम आशा करते हैं कि ऐसे ही चलता रहे. सो यू, मेरा नाम भूषण है. मेरी मुलाकात एजे से हुई थी, एक्टिंग क्लास में ही हुई थी. चैनल के बारे में ये लोग सब बता चुके हैं. मैं आपसे सिर्फ रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ यूट्यूब पे जाइए, द बॉम्बे ट्रियो सर्च करिए और प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और हमारे वीडियोज़ देखिए और इन्जॉय करिए. बढ़िया. सो यू, हाय आई एम समीक्षा एंड ये सब लोग चैनल के बारे में तो जैसा कि आप लोगों को बता ही चुके हैं. और प्लीज़ आप लोग हमें कमेंट करें कि आपको कैसे वीडियोस पसंद आते हैं, उस पर हम बनाने की कोशिश करेंगे और शायद आई होप कि आप लोगों को पसंद आएगा. थैंक यू.